अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। की हाल है गाइस? सब ठीक ठाक? उम्मीद है सारे ठीक ठाक होंगे। तो गाइस आओ आज तुहानू कुछ सेफोन मुअल्लग के बारे में तरीकाकार सेफोन मुअल्लग लाने का मेरे भरा ने मालूमात है। अगर वो गलती है तो खाने को जा सकता है। जी गाइस आओ शुरू करते हैं। ये तरह सब तो पहला पानी को समाप्त लो थले चार के पाइप का जोड़ा वे बजारी का बहुत समान लाना है। वो चेक करो बड़े समय ला दिता वे चेक कर दिता है। फिटिंग वाले पेज जिन्हें दुआर के खिलाफ निजाम तैयार किए जा रहे हैं। सब बड़े सामने ने बिल्कुल अगे ला लेने ला के जो लाक कुटने ने लाक कुट के कदे नट लाना नट ला के साड़ी वीडियो अच्छी लगे तो सबसक्राइब करो, शेयर करो, कमेंट्स में अपनी राय का इजहार करो। बहुत शुक्रिया गाइस।